आपको क्या लगता है इंडिया की जो चिड़ियाघर हैं इन्हें होना चाहिए या इन्हें पूरी तरह से खत्म कर देना चाहिए? खत्म कर देना चाहिए। आपको मैं सोने का पिंजरा दे दूं, पिंजरा तो पिंजरा है। पिंजरा है, बिल्कुल। आज़ादी तो सबको चाहिए ना। मतलब अगर एक जानवर खुला जंगल में है तो वो अपना सर्वाइवल ढूंढ लेगा, वो हंट करके खा लेगा, कैसे भी खा लेगा। जब आपने उसको कैद कर दिया तो आपने उसको अपने ऊपर निर्भर कर दिया, और जब आपने उसको निर्भर कर दिया तो आप उसके लिए कितना अच्छा कर पा रहे हो ये आपके ऊपर डिपेंड है। ये जू हमने अपनी जनरेशन को दिखाने के लिए कि शेर कैसे होता है, मैं टोटली अगेंस्ट हूँ जू के।